अपने घर में घपलेबाजी करके पैसे कैसे कमाएं। टॉप 3 हैक्स। नंबर 1, आपको राशन कार्ड लेकर राशन की दुकान पर राशन लेने जाना है और राशन वाले को ही चावल बेचकर घर आकर बोल देना, मेरा तो अंगूठा ही नहीं आया। ऐसा करने से आप राशन के पूरे पैसों का घपला कर सकते हो। नंबर 2, आपके मम्मी पापा आपको पैसे देकर दुकान से कुछ सामान लाने के लिए भेजे तो आपको उसमें भी घपलेबाजी कर देनी है। ऐसा करने से आप इसमें भी पैसे बचा सकते हैं। नंबर 3, आपको अपने पापा से ट्यूशन की फीस मांगनी है और बोलना है, पापा मैंने एक दूसरी ट्यूशन और लगा ली थी तो उसके भी पैसे दे दो, और फिर पापा आपको उसके भी पैसे दे देंगे और फिर दूसरी ट्यूशन की फीस अपनी जेब में रख लेनी है और फिर उन पैसों से फुल लौंडियाबाजी करनी है। और आप ऐसा ही आगे करते रहे तो आपकी जेब कभी खाली नहीं रहेगी और मेरा यकीन मानो दोस्त, मैं तुम्हारी पूरी लाइफ चेंज कर दूंगा। तुम बस ज्ञान चौधरी यानी मुझे फॉलो जरूर कर लेना।